हाय गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल बलराम मैकेनिक राइडर। आप लोग देख सकते हैं ये जो कि टीवीएस का अपाची RTR 160 है। ये 4V मॉडल है और इसका एक प्रॉब्लम आया है दोस्तों, ज़्यादा करके इसका जो कि टैफिट का साउंड आता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसका एक अलग तरीके का साउंड आ रहा है, किस तरह का साउंड आ रहा है। चलिए मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ। जैसे कि इस बाइक के अंदर बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है, ज़्यादा करके BS6 अपाची के अंदर ये प्रॉब्लम आ रहा है जो कि 4V के अंदर। तो चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ इसका साउंड। पहले आप लोग को सुनाऊंगा, उसके बाद सीट और पैनल कवर खोल के उसके बाद इसका जो टैंकी ओपन करके मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि इस बाइक के अंदर क्या प्रॉब्लम है। चलिए दोस्तों मैं आप लोग को पहले साउंड सुनाता हूँ, ठीक है। ये TVS का अपाची है, आप देख सकते हैं TVS अपाची RTR 160 लिखा हुआ है यहाँ पे। 4V मॉडल है ये और इसका एक साउंड आ रहा है। और कितना किलोमीटर चला हुआ है चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ आप लोगों को, ठीक है। कितना किलोमीटर चला हुआ है आप लोग को दिखा भी देता हूँ। इग्निशन ऑन करते हैं। देखिए मैं ऑन कर चुका हूँ इग्निशन, आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल चला हुआ है, आप देख सकते हैं 68,980 किलोमीटर चला हुआ है। आप देख सकते हैं कितना किलोमीटर चला हुआ है टोटल। और इसका एक प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों साउंड से, ठीक है। देखिए मैं इग्निशन ऑन कर चुका हूँ, किल स्विच भी ऑन है। स्टार्ट करता हूँ, आप लोग को साउंड सुनाता हूँ। एक साउंड आ रहा है, आप लोग सुन पा रहे होंगे। फिर से आप लोग को साउंड सुना देता हूँ एक बार। ठीक है, बाइक को ऑफ करता हूँ। उसके बाद इसका जो टैंक वगैरह ओपन करके मैं आप लोग को दिखाता हूँ। इसका टैफिट कवर का जो यहाँ का जो टॉप कवर है उसको ओपन करते हैं और इसका जो टैफिट का साउंड है या रोकर का साउंड आ रहा है वो देखते हैं पहले, ठीक है। चलिए मैं आप लोग को ओपन करके दिखाता हूँ। सीट खोलो, आप देख सकते हैं इसका टैंकी वगैरह ओपन कर चुका हूँ मैं। आप देख सकते हैं सीट ओपन हो गया, टैंकी ओपन हो गया। उसके बाद इसका जो इसको ओपन करके देखते हैं जो टॉप कवर है। इसको ओपन करने के लिए आपको क्या क्या खोलना पड़ेगा चलिए आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे चारों बोल्ट है, 1 2 3 4, जो कि ये 8 मिलीमीटर का बोल्ट है। इसको ओपन करना पड़ेगा। पहले टॉप कवर को ओपन करते हैं, उसके बाद दिखाऊंगा आप लोगों को क्या प्रॉब्लम है इस बाइक के अंदर, ठीक है। आप देख सकते हैं इसका जो टॉप कवर है मैं उसको ओपन कर चुका हूँ। उसके बाद टाइमिंग पे भी रखे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए मैं रख चुका हूँ टाइमिंग पे। ये जो इसका निशान है इस तरफ रहेगा, इस साइड, ठीक है। और यहाँ पे इसके अंदर साइड भी आपको दिख रहा होगा, उस साइड देखिए, उस साइड T लिखा हुआ आपको दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे इस साइड दिख रहा होगा, इस साइड T लिखा हुआ अंदर में, आप देख सकते हैं, ठीक है। देखिए उस साइड है, ठीक है। तो अभी मैं टाइमिंग पे रखा हूँ, टाइमिंग पे मैं रखा हूँ अभी, आप देख सकते हैं। उसके बाद इसका इस साइड का जो क्लियरेंस है चलिए वो भी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ना के बराबर इस साइड का, ठीक है। जहाँ तक मुझे लग रहा है इस साइड का ठीक है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ अप डाउन करके, ठीक है। थोड़ा सा कैमरा पकड़ने में दिक्कत हो रहा है। देखिए इस साइड का ठीक है, लेकिन ये जो है ये एग्जॉस्ट साइड का जो कि साइलेंसर साइड का, जो एग्जॉस्ट साइड का ये नॉर्मल है, जो जैसे रहता है ऐसा है, ये ठीक है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। हल्का सा प्ले है जो कि इस साइड 0.8 रहता है। इस साइड 0.008 रहता है कंपनी अकॉर्डिंग, जो कि एग्जॉस्ट साइड साइलेंसर की साइड। और इस साइड जो कि थ्रोटल बॉडी जो लगा हुआ है इनलेट साइड, जो इनलेट वाल्व साइड, इस साइड 0.6 mm देता है जो कि कंपनी, ठीक है। लेकिन आप इसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, 0.8 कर सकते हो और इसको 0.10 कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें भाल क्लियरेंस कम रहता है बोल के इसलिए इसका रोकर ख़राब हो जाता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ पहले क्या हुआ है, ठीक है। देखिए इसका प्ले ज़्यादा है, आप देख सकते हैं इसका ये ज़्यादा अप डाउन हो रहा है ना। ये ज़्यादा अप डाउन हो रहा है, मूव हो रहा है। ये 4 भी है जो कि 4 भाल लगा हुआ है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। ये ज़्यादा मूव हो रहा है, इतना मूव नहीं होना चाहिए, इसलिए इसका साउंड आ रहा है, ठीक है।
ये इतना मूव हो रहा है बोल के इसका साउंड आ रहा है, लेकिन इस साइड का ठीक है, जो कि एग्जॉस्ट साइड का ठीक है, और इनलेट साइड का प्रॉब्लम है। इनलेट साइड का ज़्यादा मूव हो रहा है ये, ठीक है। इसका अंदर का जो रोकर है, ये इसके अंदर जो रोकर लगा हुआ है, रोकर ख़राब हो चुका है, कट चुका है, सकते हैं। ये एग्जॉस्ट साइड का है, जो कि साइलेंसर साइड का है ये, ठीक है। ये ठीक है, नॉर्मल है, जो जितना रहता है उतना ही है, थोड़ा थोड़ा ये मूव हो रहा है। लेकिन ये जो कि थ्रोटल बॉडी साइड, जो इनलेट साइड है, ये ज़्यादा अप डाउन हो रहा है। अब नीचे देखिएगा, यहाँ पे देखिए ये ज़्यादा अप डाउन हो रहा है, ठीक है, इसलिए इसका प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसका प्रॉब्लम कहाँ पे है, चलिए मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, क्लियर कर देता हूँ। आप देख सकते हैं इस साइड का जो ओरिंग है उसको निकाल चुका हूँ, जो टॉप कवर का ओरिंग को, ठीक है। तो उसके बाद मैंने टाइमिंग पे तो अभी है, इसको खोलना पड़ेगा। इसको जब आप खोलोगे तो इसको उल्टा रोटेट करोगे तभी ये खुलेगा, ठीक है। अब इसको सीधा रोटेट करोगे तो ये नहीं खुलेगा। चलिए इसको खोलो ऐसे, इसको देखिए एंटी क्लॉक वाइज जैसे आप रोटेट कर रहे हैं तो इसका बोल्ट खोल रहा है, जो कि 10 mm का, 10 नंबर का। खोलोगे तो टाइट करने से ये खुलता है, ठीक है। आप देख सकते हैं इसका ऐसे खुलता है, ऐसे घुमाओगे, इस साइड मूव करोगे तभी खुलता है ऐसे, ठीक है। ऐसे करोगे तो ये टाइट होगा। आप देख सकते हैं इसका बोल्ट है, और किसी ने पहले इसका काम किया था, ठीक है। देख सकते हैं इसको मैं ओपन कर चुका हूँ। उसके बाद इसका जो टाइमिंग चेन है ये तो टाइट है, तो यहाँ पे एडजस्टर दिया गया है, आप देख सकते हैं। इसको थोड़ा सा आपको इस तरह से टाइट करना है। जैसे आप टाइट करोगे ऐसे, इसको भी एंटी क्लॉक वाइज आपको रोटेट करना है, तो उसके बाद ये लूज हो जाएगा, ठीक है। ये यहाँ पे लॉक हो गया, ऐसे करने के बाद ये लॉक हो गया, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको आप इजीली ऐसे ओपन कर सकते हो, ठीक है। देखिए इजीली ओपन हो गया ये। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर एक वॉशर रहता है, ये वाला अंदर में, जब निकालते टाइम ध्यान से निकालना है आपको, ठीक है। देखिए ये हो गया। ये जो पिन है आप देख सकते हैं, जो रोकर पिन है, इसको आपको खोलना है, तो इसके लिए ये इसको भी खोलना पड़ेगा। इसका ऊपर का जो बोल्ट है, इसको जैसे मैं पुश करूँगा तो उस साइड निकल जाएगा। देखिए ये जो पिन है आप देख सकते हैं, इस तरफ का पिन भी है, ये लगा हुआ है। इसको थोड़ा सा मैं पुश किया हूँ आपको दिखाने के लिए। इस तरह से पुश करना है तो उस तरफ निकलेगा, ठीक है। इस तरह से पुश करो, धीरे से, बस। रुको मैं आपको दिखा देता हूँ उस साइड से। नहीं, हल्का सा आप देख सकते हैं ये निकल रहा है। टैप करो उस साइड से, देखिए आप देख सकते हैं ये पिन निकल चुका है। देखिए पिन निकल गया। उसके इसका रोकर का कंडीशन क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। छोटा छोटा यहाँ पे बाबरी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं, यहाँ पे पिन निकल गया। इसके बाद मैं आपको रोकर दिखाता हूँ, ठीक है। रोकर का कंडीशन आप देख सकते हैं, रोकर भी क्या हुआ है, देखिए आप देख सकते हैं, रोकर का कंडीशन आप देख सकते हैं, ठीक है, कट गया है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ धीरे से, देखिए आप देख सकते हैं ये निकल गया। और इस साइड रोकर को देखिए आप ध्यान से, इसका जो रोकर है इस साइड क्या हुआ है, देखिए रोकर का जो बेरिंग है ये खराब हो गया है। आप देख सकते हैं ये रोकर का जो बेरिंग है, देखिए ये एक जगह कट गया है, ठीक है। और अंदर में इसका छल्ला वगैरह रह गया है, आप देख सकते हैं छोटा छोटा रह गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, इसका जो छोटा छोटा छल्ला वो निकल गया और ये कट गया। ये रोकर ही लगेगा दोस्तों, ठीक है। आप देख सकते हैं इसका जो रोकर है ये रोकर खराब हो गया है, ठीक है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये रोकर पूरी तरह से कट गया है। और ये रोकर का प्रॉब्लम ज़्यादा करके आता है इस गाड़ी में, ठीक है। तो बाकी जो छल्ला वगैरह इसके अंदर है कि नहीं देखना पड़ेगा, चेक करते हैं अच्छा से, ठीक है। तो ऐसे ही आप चला दोगे, इसका अंदर का जो कैमशाफ्ट है वो ख़राब हो जाएगा, वो उसको चेक करते हैं, ठीक है। उसको रोकर का प्राइस क्या रहता है वो भी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और कुछ प्रोडक्ट अगर आपको लेना है तो जैसे OBD स्कैनर वगैरह, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा। OBD स्कैनर भी मंगा सकते हो, कोई मल्टीमीटर भी आप मंगा सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा दोस्तों, आप मेरा चैनल के थ्रू आप बाय कर सकते हो, कुछ डिस्काउंट भी आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये रोकर ख़राब हो गया है, नया वाला रोकर लगाएंगे तो इसका प्राइस क्या है वो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। जैसे आप ओपन किए हो वैसे ही फिर से लगा देना है फिटिंग करते टाइम,
इस तरफ का, इस साइड का जो बेरिंग है ये ठीक है, आप देख सकते हैं। देखिए इस साइड का जो बेरिंग है सही है, आप देख सकते हैं। देखिए ये अंदर का जो बेरिंग है इस साइड का ठीक है, लेकिन इस तरफ का जो, इस साइड का जो बेरिंग है ये पूरी तरह से ख़राब हो गया है। देखिए कट गया है, इसलिए इसका साउंड अलग आ रहा था। और ज़्यादा करके ये बाइक के अंदर एक प्रॉब्लम आ रहा है ना उसी बाइक के अंदर, ठीक है। तो आप भाल क्लियरेंस थोड़ा सा ज़्यादा रखोगे तभी ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा, आप कम रखोगे तो वही प्रॉब्लम फिर से हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, नया वाला मैं लेके आऊँगा, उसके बाद फिटिंग करके आप लोग को दिखाऊंगा। और वीडियो कैसा लगा जरूर आप लोग बताइए, जानकारी अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, ठीक है। और नया वाला का प्राइस क्या है ओरिजिनल के का वो मैं आपको बताऊंगा, जो कि टीवीएस का जेन्युइन का प्राइस क्या है वो भी आपको बताऊंगा, ठीक है। फिट करने के बाद आप लोग को साउंड भी सुनाने वाला हूँ लास्ट में, ठीक है। चलिए दोस्तों, ये रोकर है, आप देख सकते हैं। इसका पार्ट नंबर ऊपर में लिखा हुआ है, देखिए ये पार्ट नंबर हो गया ऊपर का इसका, ठीक है। और इसका प्राइस क्या है चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 733 रुपीज़ है इसका, जो कि जेन्युइन में, ठीक है। ये टीवीएस का जेन्युइन है, आप देख सकते हैं। इसका प्राइस इतना है, ठीक है। 4 व्हील जो कि रोकर है ये 4 व्हील का है, और ये दोनों तरफ का अलग अलग आता है। ये इनलेट साइड का है, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है इसके अंदर, ये इनलेट लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। इनटेक लिखा हुआ है, ठीक है। इस साइड एग्जॉस्ट साइड का एग्जॉस्ट लिखा रहता है, ठीक है। ये इनटेक लिखा हुआ है, रोकर आर्म लिखा हुआ है। उसका प्राइस आप देख सकते हैं 733 रुपीज़, ठीक है। इसका पार्ट नंबर ऊपर में है, आप देख सकते हैं, जो कि ये जेन्युइन में है, ठीक है, ओरिजिनल का, आप देख सकते हैं। देखिए चलिए मैं इसको फटाफट से फिटिंग करता हूँ, उसके बाद आप लोग को साउंड सुनाने वाला हूँ, ठीक है। और ज़्यादा करके इसका यही प्रॉब्लम आ रहा है, ये रोकर का ही प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसका टाइपिट थोड़ा सा लूज रखना है, और जब आप दोनों टाइपिट को बराबर में आपको मैच करना है, ठीक है। अगर आप बराबर में मैच नहीं करोगे, ऐसे ही लगा दोगे अनमानिक, जैसे कि आप हाथ से इसको सेटिंग करोगे तो नहीं होगा। इसके लिए एक फिलर गेज आता है, फिलर गेज से आपको सेटिंग करना पड़ता है, जो कि 0 पॉइंट आपको इस साइड कंपनी के अकॉर्डिंग जो बताता है 6 बताता है इनलेट साइड, और 0.8 बताता है जो कि एग्जॉस्ट साइड, जो कि कंपनी अकॉर्डिंग। तो आपको उतना नहीं रखना है, उससे थोड़ा सा बढ़ा के रखना है। इस साइड 0.8 रख सकते हो, और इस साइड 0.12 रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। कोई पावर में भी कोई ड्रॉप नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो इतना आप रखोगे तो आपका रोकर जो है बार बार ख़राब नहीं होगा। आप कम रख के अगर कम रखोगे तो आपका रोकर फिर से ख़राब हो सकता है, ठीक है। क्योंकि ये इस साइड 0.6 रखते हैं, इसलिए प्रॉब्लम आ रहा है, जो कंपनी अकॉर्डिंग जो बताता है, इसलिए प्रॉब्लम आ रहा है। बहुत कम कर दिया है, इसलिए इसका जो बेरिंग है कट जाता है। तो आपको उतना ही रखना है। मैं बहुत सारा बाइक में करके देखा हूँ, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं आया है, उतना मैं रखा हूँ। कोई उसका टाइपिट का नॉइज़ भी नहीं आ रहा है, तो आपको उतना ही रखना है। अगर उससे आप कम रखोगे तो फिर से आपका ये जो बेरिंग है ये टूट सकता है, ठीक है। ये पुराना वाला है, आप देख सकते हैं। मैं नया वाला भी फिटिंग करके आप लोगों को साउंड भी सुनाने वाला हूँ दोस्तों, ठीक है। आप जैसे निकाले तो ऐसे ही आपको फिटिंग करना है। मैं और एक वीडियो बनाया था जैसे फिटिंग करते हैं, कैसे फिटिंग करते हैं, तो उसका लिंक मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन पे, ठीक है। अब कुछ आपको OBD स्कैनर लेना है या कुछ मल्टीमीटर लेना है तो आप मेरा चैनल के थ्रू आप ले सकते हो, मेरा इस वीडियो के थ्रू आप बाय कर सकते हो, प्रोसेस कर सकते हो, ठीक है। आप ले सकते हो, आपको कुछ कम में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा दोस्तों, आप OBD स्कैनर या मल्टीमीटर ले सकते हो ऑनलाइन पे, ठीक है। चलिए इसको फिटिंग करके आप लोग को साउंड सुनाने वाला हूँ, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं दोस्तों, उसका टैंकी वगैरह सब कुछ फिटिंग हो चुका है। उसको ओपन किए थे, फिटिंग कर दिया हूँ, और जो प्रॉब्लम था उस प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुका है। तो आप भी ऐसे करके प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हो। चलिए मैं आप लोग को साउंड सुनाता हूँ, जो साउंड आ रहा है कि नहीं अभी, वो भी साउंड मैं आप लोग को सुनाने वाला हूँ, ठीक है। तो उससे पहले स्टार्ट करते हैं बाइक को। आप देख सकते हैं स्टार्ट मैं कर चुका हूँ। उसके बाद अभी मैं आप लोग को साउंड सुनाऊँगा। पहले अलग साउंड आ रहा था, अभी अलग साउंड आ रहा है। चलिए मैं आप लोग को साउंड सुनाता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं अभी अलग टाइप का साउंड आ रहा है, पहले अलग टाइप का साउंड आ रहा था, आप देख सकते हैं दोस्तों। इस तरह से आप प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हो, ठीक है। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। कुछ पूछना हो तो ज़रूर कमेंट करें दोस्तों। देखिए वही बाइक है, आप देख सकते हैं। पहले अलग टाइप का साउंड था, अभी अलग टाइप का साउंड है। साउंड में कोई डिफरेंस नहीं है, कंपनी जैसे साउंड फिर से निकल गया, आप देख सकते हैं। इसका जो रोकर में ही प्रॉब्लम था, इसलिए प्रॉब्लम आ रहा था, इसका साउंड आ रहा था अलग, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग।